अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। तो जी 2 दिन ब्लॉग हमसे बने नहीं क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। बुखार की वजह से गला बिल्कुल बंद हुआ पड़ा था, तो बोला नहीं जा रहा था, इस वजह से व्लॉग ही नहीं बनाया। तो जी रिक्वेस्ट आई हुई थी आयशा ख़ान की, आज का व्लॉग उनके लिए, आयशा ख़ान के लिए। तो मैंने कहा एक दफ़ा आपको विज़िट करवा देते हैं अपने पूरे टेक्सचर्स का। उसके बाद जी कुछ टेक्सचर्स हमने इधर वाली साइड पे रखे हुए हैं। आज मैंने जी प्योर हैंडमेड टेक्सचर्स और ये प्योर सीमेंट टेक्सचर्स की कुछ चंक्स बना लिए हैं, कुछ शेप्स पड़ी हुई हैं इधर। आज हम इन सब की क्रम्बलिंग करेंगे। कैमरे को सेट करते हैं और एक चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। तो नाजरीन ये वो चीज़ है, ये समुद्री जिग है, जो कि एक मेरी सब्सक्राइबर है, उन्होंने कहा था कि आप अगर माइक अभी नहीं ले सकती तो बॉक्स से लोगों को इरिटेशन हो रही है तो आप ये यूज़ कर लें, इसका भी जो साउंड है बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए हमें मिल गई है, तो आज हम इस पर क्रम्बलिंग करेंगे। तो हमारे पास है जी, पहले मैंने कहा इसकी चंक्स की क्रम्बलिंग कर लेते हैं। ये प्योर सीमेंट वाले टेक्सचर के हमारे पास चंक्स है, जिसकी मैं आज क्रम्बलिंग करूँगी। उसके बाद हम करेंगे प्योर सीमेंट की। आज हम काफ़ी दिनों के बाद व्लॉग बना रहे हैं। कुछ हमने टेक्सचर्स भी अपने ढाँप दिए थे। लास्ट टाइम जब हमने व्लॉग बनाया तो मौसम ख़राब हो गया था, बारिश वगैरह तो नहीं आई, तो छत पे आते रहे। ये नहीं है कि छत पे आते नहीं रहे, टेक्सचर को हमने हाथ ही नहीं लगाया। तो आज अब पहले मैंने सारे टेक्सचर्स को उनका अनफेस किया और फिर मैंने कहा व्लॉग बनाते हैं। आज हम तकरीबन 10 साढ़े 10 बज रहे हैं सुबह के। हमने आज अपने काम जल्दी से ख़त्म कर लिए थे। मैंने कहा जल्दी से व्लॉग बनाते हैं और अपलोड करते हैं। आप लोग भी वेट कर रहे होंगे व्लॉग का, कितने दिन हो गए व्लॉग ही नहीं आ रहा, तो इस वजह से। तो आयशा ख़ान जी का व्लॉग आपके लिए, आप ज़रूर बताना है कमेंट्स करके कि आपको ये आज का व्लॉग कैसा लग रहा है। काफ़ी दिनों बाद आपकी कोई फरमाइश पूरी हो रही है, पर मुझे आपकी रिक्वेस्ट याद थी कि आपने कहा था कि मेरे लिए आपने व्लॉग बनाना है।
ये हमारे प्योर सिमर टेक्सचर की क्रम्बलिंग थी। मैंने कहा इसके थोड़े थोड़े चंक्स रहते हैं, वो भी अच्छे से कर लेते हैं। चलें जी, अब हम करते हैं प्योर हैंडमेड टेक्सचर की क्रम्बलिंग। आज हम प्योर टेक्सचर हमने रखे हुए हैं। आज हम प्योर टेक्सचर की क्रम्बलिंग करेंगे। तो ये है जी हमारे पास प्योर सिमट कलर जो हमने कर लिए है। अब हम कर रहे हैं प्योर हैंडमेड टेक्सचर की। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये जो है समुद्री घास जो है वो उसका साउंड अच्छा लग रहा होगा, कोई इरिटेशन नहीं होगी आप लोगों को। आज भी मैंने कमेंट्स पढ़ा था कि वो कह रही थी कि आपने बॉक्स यूज़ किया इसलिए हम आपको अनबॉक्स कर रहे हैं। मैंने कहा बॉक्स छोड़ देते हैं। किसी ने बहुत अच्छा मशवरा दिया मुझे कि आप ये मतलब समुद्री जो घी है वो यूज़ कर लें, उसका साउंड भी अच्छा आता है। आपका बेहद शुक्रिया, आपने मुझे बताया। मैंने कहा थोड़ी फास्ट क्रम्बलिंग करने की कोशिश करते हैं। अगर किसी और की भी कोई फरमाइश है तो वो भी ज़रूर बताइए। किसी की कोई बर्थडे आ रही है, मेरे ख्याल से इस मंथ शायद बर्थडे थी, जो कि मैं भूल चुकी हूँ, पता नहीं किसकी बर्थडे थी।
तो उसके लिए सॉरी अगर किसी की बर्थडे थी और मुझे याद नहीं रहा। मेरे ख्याल से पता नहीं किसकी थी बर्थडे। अगर किसी और की कोई बर्थडे है तो मुझे ज़रूर बताएं। इंशाल्लाह मैं ज़रूर आपकी विश पूरी करूँगी, आपके लिए वीडियो भी बनाऊँगी और व्लॉग भी बनाऊँगी। जल्दी जल्दी से हमारे चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें, कमेंट्स भी करें और किसी को फरमाइश है तो वो भी बताएं, वो भी हम इंशाल्लाह ज़रूर पूरी करेंगे। और जो भी कोई व्लॉग या वीडियो देखे, वीडियो तो खैर मैं कम ही बनाती हूँ, पर फिर भी जो बनाती हूँ, जो भी कोई व्लॉग या वीडियो देखे वो ज़रूर पूरी वॉच करें, ताकि हमारा जो वॉच टाइम है वो भी साथ साथ पूरा होता रहे। तो जी ये लास्ट पीस है, इसके बाद हम व्लॉग एंड करेंगे। आपने ज़रूर कमेंट्स में बताना है। आज का व्लॉग फिर मैं बता रही हूँ आयशा खान के लिए कि आज का व्लॉग, आज की क्रमलिंग आपको कैसी लगी। और आप सब ने कमेंट्स में बताना है कि ये जो समुद्री झींगा है इसका जो साउंड है आपको अच्छा लगा, कोई इरिटेशन तो नहीं हो रही। तो जी खुश रहें, आबाद रहें, मुस्कुराते रहें, दुआओं में याद रखें और चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और मेरे ब्लॉग को पूरा वॉच करें। आज के लिए आप सबको कहते हैं अल्लाह हाफिज़।